डीजे भोला स्टूडियो शिकोहाबाद। भोला स्टूडियो से जुड़े सभी श्रोताओं को मैं बार बार नमस्कार करता हूं। तो ये हमारे परम मित्र सेठी यादव यानी कि छोटे प्रेम शंकर का दूसरा रूप मानो ने, और आज यहाँ आए, कहीं रिलेशन में गए थे तो अचानक यहाँ हमारे यहाँ घर पे घूमते हुए आए। तो उन्होंने आज, वैसे इससे पहले भी सुनाया था कुछ चटकोला और भी प्रोग्राम, इनके अन्य प्रोग्राम आए, आज इन्होंने रीमैक्स में स्टूडियो पर गाना सुनाया, मुझे बड़ी खुशी हुई और ये सुनाने जा रहे हैं, वो आगे आप सुनेंगे। तो सेठी भाई आप सुनाओ, ठीक है? आपसे आपके लोग इंतजार करते हैं आपके गानों का। बिल्कुल सुनाएंगे साहब, बिल्कुल। घर में केवल बचोए भूषा, नाजो बिना खाली कोनो, कैसी मौत चलाए रही ठाड़ी, गड़बाए रही मो फैसनो, कैसी मौत चलाए रही ठाड़ी, गड़बाए रही मो फैसनो। थोड़ा भी शर्म है तुम्हें? घर में केवल बचोए भूषा, नाजो बिना खाली कोनो, कैसी मौत चलाए रही ठाड़ी, गड़बाए रही मो फैसनो। जल्दी से काम कर, मारे मती झटका, एक देंगो लात गोरी पहन लगी लटिका, मूड पे गठरिया धरी तब दिख झटका, खुरपी के बेट दे पहन लगी लटिका। कैसी मौत चलाए रही ठाड़ी, गड़बाए रही मो फैसनो, कैसी मौत चलाए रही ठाड़ी, गड़बाए रही मो फैसनो। घर में केवल बचोए भूषा, घर में केवल बचोए भूषा, नाज बिना खाली कोनो, कैसी मौत चलाए रही ठाड़ी, गड़बाए रही मो फैसनो, कैसी मौत चलाए रही ठाड़ी, गड़बाए रही मो फैसनो।